عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الناقض التاسع قال الشيخ رحمه الله: من اعتقد أن بعض الناس لا يجب عليه اتباع النبي صلى الله عليه وسلم وأنه يسعه الخروج عن شريعته صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعته موسى عليه السلام فهو كافر. نواقض الإسلام میں سے آٹھ نواقض ہم پڑھ چکے ہیں. آج انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق سے ہم نواں ناقض پڑھنے والے ہیں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ناقض نواقض اسلام یعنی اسلام کو باطل کرنے والی چیزیں ہیں، اور اس میں سے ہم چیزیں پڑھے ہیں کہ پہلا جو ناقض تھا وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں کسی کو شریک کرنا، اور دوسرا یہ تھا کہ اپنے درمیان اور اللہ کے درمیان کسی کو واسطہ وسیلہ بنا کر پکارنا، ان سے شفاعت طلب کرنا، ان سے بھروسہ کرنا. چوتھا یہ تھا کہ جو کافروں کو مشرک نہ کہے یا ان کے کفر میں شک کرے یا ان کے مذہب کو صحیح مانے، تو یہ بھی چیز کیا ہے؟ یہ بھی چیز کفر ہے. اور چوتھا یہ تھا جو یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ کسی اور کا طریقہ بہتر ہے، کسی اور کا طریقہ جو ہے بہتر ہے، تو یہ بھی چیز کیا ہے؟ یہ بھی چیز کفر ہے. اور پانچویں چیز یہ تھی کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت و دین لے کر آئے اس میں سے کسی چیز سے بغض اور نفرت کرے اگرچہ اس پر عملی کیوں نہ کرتا تو یہ بھی کفر ہے. چھٹی چیز یہ تھی کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین میں سے کسی چیز کا یا کسی نیکی کا ثواب جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے طے کیا ہے یا کسی گناہ کا عقاب اور سزا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مقرر کی ہے اس کا مذاق اڑاتا ہے، تو یہ بھی چیز کیا ہے؟ کفر ہے. اور ساتویں چیز تھی جادو، اور آٹھویں چیز مشرکین کیا کہتے ہیں مسلمانوں کے خلاف مشرکین کی کافروں کی مدد کرنا. آج ہم نویں چیز پڑھیں گے اور یہ چیز بہت اہم ہے، اور شیخ رحمہ اللہ نے یہ ناقض بیان کر کے جو مسلمانوں میں صوفی لوگ ہیں صوفیوں پر رد کیا ہے، کیونکہ مسلمانوں میں سے بہت سارے لوگوں کا عقیدہ جو ہے اس تعلق سے انتہائی خراب ہے، جس کی وجہ سے شیخ رحمہ اللہ نے یہ ناقض جو ہے ذکر کیا. اور شیخ رحمہ اللہ کے زمانے میں ایسے لوگ موجود تھے، اس لیے شیخ رحمہ اللہ نے ان کی اصلاح کے لیے اس چیز کو جو ہے ذکر کیا. تو وہ کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں التاسع یعنی نواں ناقض، من اعتقد جس نے یہ عقیدہ رکھا ان بعض الناس کہ بعض لوگوں کے لیے لا یجب یعنی بعض لوگوں کو پر لا یجب واجب نہیں ہے اتباع النبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، یعنی جس انسان نے یہ عقیدہ رکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بعض لوگوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع واجب نہیں ہے، وَأَنَّهُ يَسَعُهُ الْخُرُوجُ عَنْ شَرِيعَتِهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت سے نکلنا، شریعت پر عمل نہ کرنا اس کے لیے جائز ہے. پھر وہ کہتے ہیں کما وسع الخضر الخروج عن شریعته موسى علیہ السلام، جیسا کہ حضرت جو ہے خضر علیہ السلام کا موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے باہر نکلنا جائز تھا. فہو کافر، جس نے ایسا عقیدہ رکھا وہ کافر ہے. یعنی شیخ رحمہ اللہ کی عبارت کا اگر ہم جو ہے مختصرا ذکر کریں شیخ رحمہ اللہ کے نوے ناقض بیان کرنے کا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا یہ عقیدہ ہو کہ بعض انسانوں کے لیے شریعت محمدیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی پابندی ضروری نہیں ہے،
उससे वो बाहर निकल सकता है, तो ये चीज क्या है, ये चीज कुफर है। और जिसने ये अकीदा रखा, क्या अकीदा रखा कि बाद लोगों का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में से बाहर निकलना जायद है, जैसा कि सैयदना खदीर अलैहिस्सलाम का मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत से बाहर निकलना, तो शेख रहमतुल्लाह ने फरमाया वहुवा काफिरुन, तो वो काफिर है। हज़रत खदीर अलैहिस्सलाम मारूफ है, जिसके बारे में अहले इल्म का इख्तिलाफ है कि हज़रत खदीर अल्लाह के वलियों में से वली थे या फिर हज़रत खदीर जो है वो नबी थे। तो इसमें राजिह बात शेख सालेह सुहेमी, शेख सालेह अल-फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह और इसी तरीके से दीगर अहले इल्म की राय ये है और राजिह कौल ये है कि सैयदना खदीर अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबियों में से एक नबी थे। और उसकी इंशाअल्लाह मैं मिसालें जो है आपको बाद में बयान करता हूँ। दूसरी बात यह है कि हजरत खदीर अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से बाद लोगों का ये बातिल अकीदा है, जिसका शेख सालेह सुहेमी हफीज़हुल्लाह ने, साद बिन सालेह सुहेमी हफीज़हुल्लाह ने रद्द किया। और वो क्या है, बाद लोगों का ये अकीदा है कि हजरत जो खदीर अलैहिस्सलाम है, हजरत खदीर अलैहिस्सलाम लोगों से मुलाकात करते हैं, लोगों से क्या करते हैं, मुलाकात करते हैं। हजरत खदीर जो है लोगों से मुलाकात करते हैं, मुलाकात करने के बाद उन्हें उलूम देते हैं यानी उन्हें इल्म देते हैं। तो ये लोग जो है लोगों का अकीदा है जो कि बातिल अकीदा है, बाद ये बातिल अकीदा है और ये शैतानी ख्यालात हैं। ये लोग जब सूफी लोग कोई चिल्ला वगैरह काटते, कोई इबादत और रियादत करते, तो शैतान उनके जहन और दिमाग में ऐसी बातें डालता है और इस तरह की बातें करते हैं कि हजरत खदीर अलैहिस्सलाम बाद लोगों से मिलते हैं और मिलने के बाद जो है उन्हें बाद उलूम देते हैं। दूसरी एक बात यह है कि क्या हजरत खदीर अलैहिस्सलाम अब भी जिंदा हैं। इस ताल्लुक से अहले इल्म का राजी कौल ये है कि सैयदना खदीर अलैहिस्सलाम अभी जिंदा नहीं है, अभी जिंदा नहीं है। शेख रहमतुल्लाह ने यहाँ पे इस नाकिद के अंदर हजरत खदीर अलैहिस्सलाम का जिक्र क्यों किया, आवाज आप लोगों को नहीं आ रही है कि सारे लोगों को नहीं आ रही है? अगर बाज लोगों को नहीं आ रही है तो वो लोग नेट वगैरह में कुछ प्रॉब्लम होगा, आप लोग वापस से ज्वाइन करें, डिसकनेक्ट करके वापस से ज्वाइन करें, इंशाल्लाह आवाज आएगी। अब सवाल ये होता है कि अल शेख रहमतुल्लाह ने खदीर अलैहिस्सलाम का यहाँ पे जिक्र क्यों किया, जबकि खदीर अलैहिस्सलाम तो नबी थे, बजाते खुद नबी थे, मूसा अलैहिस्सलाम भी नबी थे। तो जैसा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जो नबूवत थी वो आम नहीं थी, यानी आम नबूवत नहीं थी, बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी खास कौम की तरफ, बनी इसराइल की तरफ भेजे गए थे, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो अंबिया अलैहिस्सलाम आए या रसूल आए वो किसी खास कौम की तरफ, किसी खास मुल्क की तरफ, किसी खास खित्ते की तरफ भेजे गए। और जैसा कि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि बाद अवकात में बेक वक्त यानी एक ही वक्त में मुख्तलिफ जगहों पर अलग अलग अंबिया या एक ही जगहों पर अलग अलग अंबिया मौजूद थे, जैसे सैयदना इब्राहिम और लूत अलैहिस्सलाम की मिसाल, सैयदना मूसा और शुएब अलैहिस्सलाम की मिसाल, और इस तरह की जो है और भी मिसालें मौजूद हैं। तो शेख रहमतुल्लाह ने यहाँ पे खदीर अलैहिस्सलाम का जिक्र क्यों किया, तो शेख साद बिन सालेह सुहेमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि आपने खदीर अलैहिस्सलाम का यहाँ पे जिक्र इसलिए किया कि बाद लोग हैं जो इस बात का दावा करते हैं और लोगों को धोखा देते हैं और गलत बयानी से काम लेते हैं, वो कहते हैं और बाद बल्कि बाद ऐसे फिरके हैं, शेख हफीज़ुल्लाह फरमाते हैं बाद ऐसे फिरके हैं जो इस किस्म का दावा करते हैं कि खदीर अलैहिस्सलाम
मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से थे। क्या दावा करते हैं? वो ये दावा करते हैं कि सईदना खदर अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से ही एक कौम में से ही एक आदमी थे, और सईदना खदर जो है उनकी उम्मतियों में से एक उम्मती थे। हालांकि ये बात दुरुस्त नहीं है। अब ये बात इन लोगों ने क्यों कही? ये बात इन्होंने इसलिए कही ताकि इसके जरिए से अपने बातिल अकीदे को साबित कर सकें। तो शेख रहिमहुल्लाह ने इस नाकिद के अंदर खदीर अलैहिस्सलाम की मिसाल देकर उन लोगों पर रद्द किया है। और शेख रहिमहुल्लाह की जो इबारत रहती है और शेख रहिमहुल्लाह की जो किताबें रहती हैं वो बहुत बारीक और बहुत दकीक होती हैं। अगर आप किताब तौहीद पढ़ेंगे, किताब तौहीद के अंदर जो शेख रहिमहुल्लाह ने अबवाब बांधे हैं कि फलां फलां चीज का बाब, और उस बाब के ताल्लुक से जो आयात लाए और जो अहादीस लाए, अगर एक आदमी शेख रहिमहुल्लाह की जो जिस बाब के अंदर उन्होंने आयात को जिक्र किया या अहादीस को जिक्र किया, अगर वो गौर नहीं करेगा या वो कम इल्म रहेगा तो उस बात को समझ ही नहीं पाएगा कि शेख रहमतुल्लाह ने बाब को क्या बांधा है, आयत और हदीस क्या जिक्र किए। हालांकि शेख रहमतुल्लाह की फिक्र, आप रहमतुल्लाह का इल्म और आप रहमतुल्लाह का जो फहम था वो इतना मजबूत था, जैसा कि बाद उलेमा ने कहा है कि जिस तरीके से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जो सही बुखारी के अंदर जो अबवाब बांधे हैं, फिक्री अबवाब बांधे हैं अहादीस के ताल्लुक से, तो शेख मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह ने जो किताब तौहीद के अंदर जो बाब बांधे हैं, तो हजरत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की वो जो है झलक नजर आती है कि इमाम शेख मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह ने इस तरीके से बाब बांधे जिस तरीके से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने सही बुखारी के अंदर बाब बांध के उस ताल्लुक से हदीसें लाए। अलमुहिम, तो शेख रहमतुल्लाह ने ये बात इसलिए बयान की कि बाद फिरकों का ये जो अकीदा है बातिल कि सैयदना खदिर अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से थे, और जब कौम में से थे तो जैसे खदिर अलैहिस्सलाम के लिए मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल करना वाजिब नहीं था और वो मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत से बाहर निकले, तो इसी तरीके से अगर कोई उम्मती अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकल जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा न करें तो ये वाजिब नहीं है। और ये चीज क्या है? ये बातिल है, ये कुफर है। ये क्या है? कुफर है। क्यों कुफर है? इंशाअल्लाह आगे जो है वो दलाइल आ रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की जो रिसालत और नबूवत थी वो बनी इसराइल की दी थी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत है वो आम है। उल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीअ, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए ए लोगों, मैं तमाम लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में मबऊस होने के बाद हर इंसान के ऊपर ये वाजिब है कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान मुबारक से यूं मोती बखेरे, आप सल्लम ने फरमाया لو كان موسى حيا ما وسعه الا اتباعي, अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते या जिंदा होकर आते तो मूसा अलैहिस्सलाम पर भी मेरी इत्तिबा वाजिब। एक नबी के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद अपनी शरीयत पर अमल करना जायज नहीं तो एक उम्मती के लिए कैसे जायज हो सकता है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ काना मूसा हय्यन मा वसअहु इल्ला इत्तिबाई, अगर मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा हो या जिंदा होकर आ जाएं तो भी मूसा अलैहिस्सलाम पर मेरी इत्तिबा वाजिब है। इस रवायत को इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने मुसनद अहमद के अंदर 14335 और अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह ने इरवाउल गलील के अंदर इस हदीस को सही कहा है, और इरवाउल गलील के अंदर हदीस नंबर 1589 और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी एक हदीस है जिसको इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने अपने सही के अंदर 155 नंबर पर रवायत किया,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यस्मउ बी अहद मिन हाذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस जात की कसम, उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है। इसे पता चला है कि अगर पता चलता है कि अगर हमें कसम खानी है तो हम सिर्फ अल्लाह सुभान व तआला की कसम खाएंगे, या आजाद की या अल्लाह सुभान व तआला के अस्मा व सिफात की। और दूसरी बात जो हमें पता चली वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुभान व तआला के लिए लफ्ज़ यद यानी सिफत यद, सिफत हाथ को अल्लाह के लिए साबित किया। तो हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह सुभान व तआला की सिफत यद है, हाथ है, कमा यलीकु बिजलालिही व अज़मतिही, जैसा अल्लाह सुभान व तआला की शान और अज़मत के लायक है। हम उसकी कैफियत नहीं बयान करेंगे और हम उसका इनकार नहीं करेंगे, उसके अंदर तहरीफ नहीं करेंगे, बल्कि हम उसको साबित मानेंगे जैसा अल्लाह सुभान व तआला की शान, अल्लाह सुभान व तआला की जलाल और अज़मत के लायक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस उम्मत में से कोई भी यहूदी या नसरानी मेरे बारे में सुने और वो उस चीज पर ईमान न लाए, यानी मुझ पर ईमान न लाए, बिल्लज़ी उर्सिलतु बिही जिसके जरिए से मैं भेजा गया हूं, जिसको देकर मैं भेजा गया हूं, इल्ला काना मिन अस्हाबिन नार, मैं वो जरूर जहन्नमियों में से होगा। तो दोनों अहादीस से पता चला कि अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की इत्तिबा हर इंसान पर वाजिब है। जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से खुरूज किया, आज जो इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकला वो इंसान काफिर है। जब नबियों के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद अपनी शरीयत पर अमल करना जायज नहीं, जैसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बारे में कहा, इसी तरीके से सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपने सुना होगा कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम जब कयामत के करीब जमीन पर तशरीफ लाएंगे तो सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करेंगे, अपनी शरीयत पर अमल नहीं करेंगे। तो जब नबियों के लिए अपनी शरीयत पर अमल करना दुरुस्त नहीं है तो उम्मती के लिए कैसे जाहिर है कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकले। लिहाजा जो लोग ये अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा वाजिब नहीं है और बाद लोगों के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकलना जायज है तो ये कुफ्र है। और हजरत खदीर अलैहिस्सलाम नबी हैं, इसके दलाइल क्या है? इसके दलाइल शेख सालेह फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि इसके दलाइल सूरतुल कहफ पढ़ें। हजरत खदीर अलैहिस्सलाम का कश्ती का तोड़ देना, फिर वो बच्चे को मार देना, फिर दीवार खड़ी कर देना, यह हजरत खदीर अलैहिस्सलाम के मौजूदे थे। और ये मौजूदे सिर्फ अंबिया के हाथ पर ही रोनमा होते हैं, अंबिया के अलावा किसी और के हाथ पर रोनमा नहीं होते। मौजूदात सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम के लिए खास हैं, करामात जिनको करामात कहा जाता है वो उम्मतियों के लिए हैं, जैसे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के हाथों पर बाद करामात हुई, इसी तरीके से दीगर और बाद जो है औलिया व सालिहीन के हाथों पर जो है अल्लाह सुभान व तआला ने करामात का ज़ुहूर किया। लेकिन मुअज़िज़ा, मुअज़िज़ा लफ्ज़ मुअज़िज़ा कि जिसको करने से एक आम इंसान आजिज आ जाए, यानी नबी के अलावा किसी और के लिए उस काम को अंजाम देना मुमकिन ही नहीं, पॉसिबल ही नहीं, वो आजिज है, वो कर ही नहीं सकता, इसीलिए उसको मुअज़िज़ा कहा गया। और मुअज़िज़ा सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ खास है। तो शेख सालेह फौज़ान हफ़िज़ुल्लाह फरमाते हैं कि मुअज़िज़ात सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ खास होते हैं। तो सूरतुल कहफ के अंदर जो मुअज़िज़ात का जिक्र है ये हरते ये गैबियात में से, यानी गैब की चीजों में से, कैसे हजरत खदर अलैहिस्सलाम को मालूम हुआ कि ये कश्ती आगे चल के लूट ली जाएगी, इसलिए उस कश्ती के अंदर सुराख कर दिया,
ये बच्चा आगे जाके नाफरमान बनेगा, अपने वालिदैन के लिए जो है मसाइल का सबब बनेगा, तो उनको कत्ल किया, क्योंकि उन्हें अल्लाह का हुक्म, अल्लाह अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से उन्हें वो इल्म दिया गया था और उन्होंने अल्लाह सुभान व तआला के हुक्म के मुताबिक अमल किया, अपनी तरफ से नहीं किया। एक आम इंसान के लिए चीज मुमकिन नहीं है। फिर वो दीवार का खड़ी कर देना, दो यतीमों का दीवार का खड़ी कर देना, ये मुअज्जिदात जो है इस बात पर दलालत करते हैं कि सैयदना खादिर अलैहि सलातो सलाम नबी थे। दूसरी बात यह है कि अल्लाह सुबहान तआला ने हज़रत खदीर अलैहि सलातो सलाम का जो जिक्र हज़रत मूसा अलैहि सलातो सलाम के साथ किया है, अब देखिए इस तालुक से जो है मैं मुख्तसर आपको ये बात अर्ज करूँ कि हज़रत मूसा अलैहि सलातो सलाम से किसी ने सवाल किया कि क्या हज़रत मूसा अलैहि सलातो सलाम ने बनी इसराइल के अंदर खुतबा दिया। जब खुतबा दिया तो किसी ने सवाल किया कि क्या कोई और भी है जो आज से ज्यादा जो है इल्म जो है मतलब मूसा अलैहि सलातो सलाम से ज्यादा इल्म रखता हो, तो कहा नहीं। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने मूसा अलैहि सलातो सलाम की तरफ वही की कि फुलां फुलां मेरा बंदा है फुलां जगह पर, उससे ऐसा ऐसा इल्म है जो तेरे पास नहीं है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। आप लोगों के लिए यहाँ हज़रत मूसा अलैहि सलातो सलाम के किस्से में बहुत ज्यादा सबक है, और किस्से को अगर आप समझने की कोशिश करें, आपके लिए नहीं बल्कि मेरे लिए भी, सबके लिए बहुत जो अहम सबक है। अल्लाह सुबहान व तआला हमको तौफीक नसीब फरमाए। जैसे ही अल्लाह सुबहान व तआला ने मूसा अलैहि सलातो सलाम को ये बताया कि एक बंदा है फुला फुला जगह पर, उसको ऐसा इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं, अल्लाहु अकबर। वक्त का नबी, वो नबी जिसे अल्लाह सुबहान तआला ने कलाम किया, इतना अफजल अंबिया जब सुनता है कि एक फुलां बंदे के बाद ऐसा इल्म है जो आपके पास नहीं है, इल्म के लिए सफर करना शुरू कर देता है। उस इल्म को हासिल करने के लिए मूसा अलैहिस्सलाम निकल जाते हैं, और आज इल्म हासिल करने के लिए हमारे पास वक्त नहीं, इल्म को हासिल करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं। वक्त का नबी जो इतना बड़ा आलिम, जो उम्मत की रहनुमाई करने वाला, लेकिन जब उसको पता चलता है कि फुलां बंदे के बाद एक ऐसा इल्म है जो उसके पास नहीं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फौरन उस इल्म को हासिल करने के लिए सफर करते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इस किस्से में हमारे लिए नसीहत है कि हम इल्म जो हीरा और जवाहरात से ज्यादा कीमती है, एक मोमिन के लिए तौहीद के बाद इल्म से बढ़कर कोई चीज नहीं है, और उस इल्म को हासिल करने के लिए हमारे पास इतने बहाने, इतने उजर। अल्लाह सुबहान तआला हमारे हालात पर रहम फरमाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह सुबहान तआला ने बताया कि फूला बंदा है फुला जमीन में, उसके बाद ऐसा इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस इल्म को हासिल करने के लिए सफर शुरू करते हैं। पता ये चला कि इल्म को हासिल करने के लिए सफर करना अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। आज हमें घर बैठे इल्म हासिल हो रहा है, लेकिन फिर भी हमारे पास वक्त नहीं है, फिर भी शैतान ने हमें दूसरी चीजों में मशगूल कर दिया है, फिर भी शैतान ने इल्म को हासिल करना हमारे लिए बोझल बना दिया है। हम सीरियल देखते रहेंगे, हम फिल्में देखते रहेंगे, हम न जाने क्या क्या देखते रहेंगे, लेकिन इल्म हासिल करना हम पर मुश्किल है, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है कि हम इल्म हासिल करें और इल्म को हासिल करने के बाद शैतान के हमलों से महफूज रह सकें। अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको तौफीक नसीब फरमाए। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनी, मूसा अलैहिस्सलाम अपने एक साथी के हमरा, तफसील आप जो है सूरतुल काफ की तफसील में पढ़ें, और निकल गए अल्लाहु अकबर, साथ में एक मछली ली। और अल्लाह सुबहान व तआला की हिकमत देखिए, अल्लाह सुबहान व तआला कितना हकीम है कि अल्लाह सुबहान व तआला के बाद मामलात जो होते हैं उसमें अल्लाह सुबहान व तआला की कितनी बड़ी हिकमत रहती है, इंसान सोच भी नहीं सकता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और आपके साथी जा रहे हैं,
और जो मछली आपने ली हुई है नाश्ते के लिए खाने के लिए, वो मछली जो है गायब हो जाती है, निकल जाती है, और वो इत्तेफाक से वो उस चीज को भूल भी जाते हैं। बाद में जब याद आता है तो जब याद आता है तब जो है क्या कहते हैं उस पर जो है मूसा अलैहिस्सलाम और उनको अफसोस होता है और कि वो कहते हैं कि मैं भूल गया। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह की हिम्मत देखिए, मछली का वहां गायब होना, इसमें अल्लाह सुभान व तआला की कितनी बड़ी हिकमत थी। मूसा अलैहिस्सलाम आगे निकल चुके हैं, खजर अलैहिस्सलाम से जहां मुलाकात होने वाली थी उससे आगे निकल चुके हैं। तो अल्लाह सुभान व तआला ने वही नाजिल की कि जहां मछली गायब हुई है वहां पहुंचो, वहां उस बंदे से मुलाकात होगी। अगर मछली गायब ना होती तो मूसा अलैहिस्सलाम उनके साथी को जगह मालूम थी जहां मछली गायब हुई उनसे, लेकिन वो बताना भूल गए, अल्लाह सुभान व तआला ने जो है बुला दिया। उसमें अल्लाह सुभान व तआला की हिकमत थी, अगर मछली वहां गायब ना होती शायद उनको रास्ता ना पता चलता। मछली जहां गायब हुई तो जगह और मकान उनको मालूम था क्योंकि वो उनकी गिज़ा और खुराक थी। तो अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया कि जहां मछली गायब हुई वहीं जो है मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई होगी, खजर अलैहिस्सलाम से मुलाकात होगी। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने खजर अलैहिस्सलाम से मुलाकात की और तफसीली वाकया जो है वो सूरतुल कहफ के अंदर मौजूद है। और अल्लाह सुभान व तआला ने जो क्या कहते हैं इस किस्से को जो है नकल किया। तो इस किस्से से ये साबित होता है कि खजर अलैहिस्सलाम नबी थे और खजर अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से नहीं थे, इसलिए कि मूसा अलैहिस्सलाम सारे लोगों की तरफ नहीं भेजे गए थे, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सारी इंसानियत के लिए रसूल बनाकर भेजे गए, और आपकी इत्तिबा और आपकी इताअत हर इंसान पर वाजिब है। अच्छा, शेख रहमतुल्लाह ने ये नाकिद क्यों जिक्र किया? ये नाकिद इसलिए जिक्र किया कि सूफिया पर आपने रद्द किया है, सूफिया पर आपने रद्द किया है। सूफिया या ऐसे फिरके जिनका ये अकीदा है, कौन सा अकीदा? कि जिस तरीके से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, यानी जिनका ये अकीदा है कि मूसा अलैहिस्सलाम हजरत खजर अलैहिस्सलाम हजरत मूसा की उम्मती थे और उनके लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की यानी शरीयत से निकलना जायज था, इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से भी बाद लोगों के लिए निकलना जायज है, यानी उन पर इत्तेबा वाजिब नहीं है। अब इन शैतान किस तरीके से इंसान को गुमराह करता है, अल्लाह की पनाह। शैतान किस तरीके से इंसान को गुमराह करता है, अल्लाह सुभान व तआला की हमें पनाह तलब करनी चाहिए। तो शेख रहमतुल्लाह ने रद्द इसलिए किया क्योंकि सूफी लोग हैं जो जिन्होंने दीन का जो है मजाक उड़ाया और दी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के अंदर बिगाड़ पैदा किया। तो सूफियों का यह अकीदा है, उनका यह अकीदा है कि बास सूफी जो बहुत ज्यादा, यानी उनके यहाँ ऐसा है कि बहुत ज्यादा जो ऊंचे मकान पर पहुंच जाते हैं, फिर उनके ऊपर जो शरीयत के अहकाम है नमाज रोजा जक़ात हज ये सब उनसे साकित हो जाते हैं, यानी ये सब अब उनके लिए कुछ नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? कहते हैं कि वो इतने ऊंचे दर्जे को पहुंच गया कि अब उसका डायरेक्ट अल्लाह से रابطہ हो गया, और वो जो इल्म हासिल कर रहा है वो डायरेक्ट किससे इल्म हासिल कर रहा है? अल्लाह सुभान व तआला से इल्म हासिल कर रहा है। और वो लोग कहते हैं कि तुम इल्म हासिल कर रहे हो मुर्दों से, कैसे? हदीस की सनद है कि जैसे इमाम बुखारी ने रहमतुल्लाह ने मिसाल के तौर पर कहा कि हद्दसना हुमैदी قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا فلان, कहते तुम हद्दसना फला फला, ये मुर्दे लोगों से इल्म हासिल कर रहे हैं और हम लोग उससे इल्म हासिल कर रहे हैं जो हय है, यानी डायरेक्ट हम अल्लाह सुभान व तआला से इल्म हासिल कर रहे हैं, नऊद बिल्ला। और यहाँ तक इन सूफिया का ये इतना बातिल अकीदा है, कहते हैं उनके यहाँ जैसे तिजानिया और बाद फिरके उनके यहाँ अकीदा है कि वली का मकाम उनके नजदीक नबियों से भी बड़ा है। क्यों? उनका ये बातिल अकीदा है क्योंकि नबी जो है ये इन पर वही नाजिल होती है जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से, ख्वाब के जरिए से, इल्हाम के जरिए से अल्लाह सुभान व तआला इन पर अपने अहकाम नाजिल फरमाता है, लेकिन वह जो वली है इसका डायरेक्ट अल्लाह सुभान व तआला से राब्ता और ताल्लुक है, लिहाजा वली नबी से क्या हुआ अफजल हो गया। नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह सुभान व तआला ऐसे बातिल अकीदों से हमारी हिफाजत फरमाए। तो सूफिया का यह अकीदा है कि बाज़ लोग ऐसे जो अमल में बहुत ऊंचे मकाम पर पहुंच जाते हैं
उनके लिए अल्लाह के नबी सल्लम पर शरीयत शरीयत अल्लाह के नबी सल्लम की शरीयत पर अमल करना वाजिब नहीं। वो इसी नुक्ते से जो है इस्तेदलाल करते हैं। तो शेख रहमतुल्लाह ने इस नाकिद को बयान करके उन पर रद्द किया। और सूफिया के ताल्लुक से हमें पढ़ना चाहिए, हमारे जो इंडिया के अंदर भी सूफी हैं, तबलीगी जमात सूफियत से भरी हुई है और बरेलियों के अंदर सूफियत है। ये जो है इन लोग के ऐसे अकायद हैं कि अगर हम पढ़ेंगे अल्लाह सुबहान व तआला की पना, यहाँ तक के मैं बयान करना मुनासिब नहीं समझता, इनके ऐसे अकायद हैं। अगर आप किताबें पढ़ेंगे तो इनके अकायद जो है आप लोगों को मिल जाएंगे। और इन लोगों का ये अकीदा कि अल्लाह सुब्हान व तआला के ऐसे वली होते हैं जो उस नबी की शरीयत, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के पाबंद नहीं होते, इस किस्म के जो है लोग दावा करते हैं। तो ये दावा क्या है? ये दावा बातिल है। क्यों बातिल है? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करना वाजिब है। यहाँ तक कि खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी नमाज पढ़ना वाजिब था, रोजा रखना वाजिब था, तो फिर दूसरे के लिए कैसे जो है जायज हो सकता है? और जो है शेख सालिह फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह ने इस ताल्लुक से ये बात की है कि सूफिया जो ये गुमान करते हैं कि क्या गुमान करते हैं कि वो जो है अल्लाह सुबहान व तआला तक डायरेक्ट पहुंच जाते हैं, रसूलों से बेनियाद हैं, यानी रसूलों की उन्हें कोई जरूरत नहीं, और वो जो कहते हैं कि उनके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकलना जायज है, उन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा वाजिब नहीं, इसलिए वो नमाज नहीं पढ़ते, इसलिए वो रोजे नहीं रखते, इसलिए वो हज नहीं करते, इसीलिए वो अमल नहीं करते उस चीज पर जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। क्यों? कहते कि ये खास है, पहुंचे हुए लोग हैं, बड़े पहुंचे हुए हैं। शेख सालेह सुहेमी हफिज़हुल्लाह अपनी एक शरह के अंदर बयान करते हैं कि एक मुल्क का मैंने इस्लामी मुल्क का सफर किया, तो कहते कि वहां मैंने एक आदमी को देखा वो नमाज नहीं पढ़ रहा। तो उससे जब लोगों ने सवाल किया कि आप नमाज क्यों नहीं पढ़ रहे, तो उसने कहा कि मैंने फुला फुला जो सूफी है, फला तरीकत है, उनके हाथ पर मैंने बैत की हुई है और उसने मेरा ठेका लिया हुआ है कि तुमको कुछ नहीं करना है, तुम्हारा सारा बोझ मैं उठा लूंगा, अल्लाह तुम्हारे दादा से कयामत के दिन नजात दिलाऊंगा। ऐसा बातिल अकीदा हमारे जो बरेली भाई हैं उनका जो है बातिल अकीदा है। इसी तरीके से तबलीगियों के अंदर भी सूफियत भरी पड़ी हुई है, तबलीगियों क्योंकि भी और तबलीगियों के जो शेख अकबर है देवबंदी जमात के और बरेलवी के जो शेख अकबर है वो कौन है? इब्न अरबी, जो पक्का काफिर था, जो ये कहता था कि जो ए अल्लाह जो तू है वो मैं हूं, जो मैं हूं वो तू है, और जिसने ऐसे गलीज गलीज अशआर कहे कि अल्लाह की पना। और जो इर्तगुल जो ड्रामा अभी चल रहा है, सीरियल जिसके दीवाने हैं लोग देख रहे हैं, उस ड्रामे के अंदर इब्न अरबी के अकीदे के हामिल जो है लोग हैं और इब्न अरबी का अकीदा फैला रहे हैं, और इब्न अरबी से बाद जो है लिखने वालों ने लिखा कि उस ड्रामे के अंदर इब्न अरबी इसको पुकारा भी जाता है, उससे मदद भी तलब की जाती है, और इब्न अरबी शैतान था। और आपको ये बात याद रखें कि इब्न अरबी दो नाम है, एक है इब्न अरबी, उसमें अलिफ लाम नहीं है, इब्न अरबी, ये सूफी था गाली जिस पर उलमा ने कुफर का फतवा लगाया। दूसरे हैं, इनका नाम था मुहयिद्दीन, और दूसरे हैं इब्नुल अरबी, इब्ने अरबी और इब्नुल अरबी, यहां वहां पे अल अरबी अलिफ लाम लग गया, दोनों के दरमियान फर्क है। जो दूसरे इब्नुल अरबी हैं वो बहुत बड़े आलिम हैं और जो है मुज्तहिद और फकीह थे, और उनकी किताबें भी हैं, मालिक के उलमा में से थे इब्नुल अरबी। और ये अगर सिर्फ इब्ने अरबी अलिफ लाम के अलावा है तो ये सूफी है, लेकिन जब इब्नुल अरबी का नाम आए तो उससे मुराद वो मुज्तहिद और मुहद्दिस मुराद हैं, लिहाजा ये फर्क करना जरूरी है। इसी तरीके से जो डॉक्टर इसरार हैं, ये भी इब्ने अरबी की सूफी इब्ने अरबी के अकीदे के कायल हैं। वो अपने बाद लेक्चरों में कहते हैं कि मैं भी इब्ने अरबी के अकीदे को जो है फॉलो करता हूँ। तबलीगी जमात जितनी भी है, चाहे देवबंदी हो, ये सारे इब्ने अरबी इनका शेख अकबर है। खैर अल मुहिम, जो अहम बात है वो ये है कि सूफी जो लोग हैं जिनका ये अकीदा कि उनके लिए नमाज पढ़ना, उनके लिए हज करना, ये सब कुछ नहीं है, ये खास है। और एक कहते हैं कि हमें नबियों की कोई हाजत नहीं, हम तो डायरेक्ट अल्लाह सुबहान व तआला तक पहुंच गए, अल्लाह सुबहान व तआला जो है इससे हमारी हिफाजत फरमाए।
फिर शेख सारे फौजान हफिज़ल्लाह फरमाते हैं कि शेख रहीमुल्लाह का जो यहाँ पे कस्द था इस नाकिद को बयान करने का, वो कस्द ये था कि आप सूफियों पर क्या करना चाहते हैं, आप सूफियों पर रद्द करना चाहते थे, क्योंकि सूफी लोग गुमान करते हैं कि बाद लोगों के जो उनके खास जो पहुंचे हुए लोग उनके नजदीक होते हैं, उनका ये अकीदा है कि उनके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल करना वाजिब नहीं, उनको उनकी कोई जरूरत नहीं। तो ये अकीदा जो है ये बातिल है। शेख अब्दुल रहमान नासिर अल बर्राक हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं कि ये अकीदा रखना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत जो है आम लोगों के लिए, यानी जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शरीयत है वो आम तमाम लोगों के लिए नहीं है, यहूदी उनके लिए उनकी शरीयत पर अमल करना वाजिब है, वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से बाहर निकलते हैं, निकल सकते हैं, नसारा के लिए भी ये जायज है, या बाज़ सूफिया जो कहते हैं कि एक आरिफ मुहक्किक पहुंचा हुआ, जिसको हमारे यहाँ कहते बड़े पहुंचे हुए हैं, कितने पहुंचे हुए हैं, अगर यही अकीदा रहा तो जन्नत में पहुंचे हुए हैं, ऐसा अगर बातिल अकीदा रहा तो जो ये कहते हैं कि बड़े पहुंचे हुए, जो कहते हैं कि ये बड़ा आरिफ है, बड़ा अल्लाह सुभान व तआला के ताल्लुक से आरिफ है, मुहक्किक बिल्लाह है, इसके लिए शरीयत पर अमल करना लाज़िम नहीं, इसलिए कि वो अल्लाह सुभान व तआला तक पहुंच चुका और वो डायरेक्ट अल्लाह सुभान व तआला से मारिफत और इल्म हासिल कर रहा है। तो उन लोगों ने जो ये ख्याल किया कि उनके लिए शरीयत पर अमल करना जो है वाजिब नहीं है, ये ख्याल बातिल है, ये ख्यालात बातिल है, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की इत्तिबा सबके लिए वाजिब है। अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान व तआला ऐसे बातिल अकीदों से हमारी हिफाजत फरमाए, और अल्लाह सुब्हान व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान व तआला तू अपने पाक अस्मा व सिफात के जरिए से हमारे अकीदों की सलामती और हिफाजत फरमाए। अल्लाह सुब्हान व तआला हमें और हमारी ज़ुर्रियत को इब्लीस लईन और इब्लीस लईन की ज़ुर्रियत के हमलों से महफूज फरमा। ए अल्लाह सुभान व तआला जो मुसलमान परेशान हाल है उनकी परेशानी को दूर फरमा। ए अल्लाह जो शयातीन के शर से परेशान है, अल्लाह शयातीन पर तो अपना अज़ाब नाज़िल फरमा। ए अल्लाह उनके जिस्मों को, उनकी ज़ुबान को, उनके हाथों को अल्लाह सुभान व तआला तू जला दे, उन पर अपने आग का अज़ाब नाज़िल फरमा। ए अल्लाह सुभान व तआला जो रोजी के मामले में परेशान है, अल्लाह सुभान व तआला उनके रिज़्क में बरकत नसीब फरमा। ए अल्लाह जो बीमार हैं, अल्लाह सुभान व तआला उन्हें सेहत व आफियत का ताज पहना, उन्हें सेहत व आफियत का लिबास पहना। ए अल्लाह सुभान व तआला जो दीन से दूर हैं, अल्लाह सुभान व तआला उन्हें दीन के करीब कर दे। ए अल्लाह सुभान व तआला हमारे मुर्दा दिलों को इल्म से मुनव्वर फरमा, हमारे मुर्दा दिलों के अंदर तेरी अजमत और तेरी मोहब्बत और तेरे नबी की अजमत और मोहब्बत को उजागर फरमा। ए अल्लाह हमें तौहीद का शहदाई बना, ए अल्लाह हमें तौहीद पर अमल करने वाला बना, ए अल्लाह हमें तौहीद पर कायम रख, ए अल्लाह हमारी ज़ुर्रियतों को भी तौहीद पर कायम रख। ए अल्लाह हमें कुफ्र और शिर्क से, बिदअत से, मासीयत से, तेरी नाफरमानी से, तेरी नाराजगी और गजब के वाले कामों से अल्लाह सुब्हान व तआला हमारी हमें हिफाजत फरमा। ए अल्लाह सुब्हान व तआला हम जो ये पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, ए अल्लाह सुब्हान व तआला हमें इखलास की दौलत नसीब फरमा, रियाकारी और शोहरत से महफूज फरमा, ए अल्लाह शैतान के हमलों से हमें महफूज फरमा। ए अल्लाह हमें नफा बख्श इल्म हासिल नसीब इल्म हासिल फरमा, उस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा। ए अल्लाह खुसूसी ताल्लुक, खुसूसी तौर पर अकीदे के ताल्लुक से सही तरीके से हमें फहम सलफ के मुताबिक इल्म हासिल करने की तौफीक नसीब फरमा। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वबारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين